नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है नीलेश राठे। आपका क्यूब एकेडमी नेशन में हार्दिक स्वागत है। आप देखने जा रहे हैं अभी ये अद्वैय राठे, ये समर प्रोजेक्ट कर रहा है उसका इंटर्नशिप का। ये है वैकेशन प्रोजेक्ट, ये है कूलर का रिस्टोरेशन। आप देख सकते हैं कि हमारा पुराना कूलर था, उसको अभी अद्वैय जो कर रहा है प्राइमिंग कोट कर रहा है, तो उससे कूलर का लाइफ भी बढ़ता है। और हर साल जो कूलर ख़राब होता है तो आप देख सकेंगे उसको फिनिश होने के बाद ये कूलर आपको कैसा दिखेगा। फिर उसके बाद और एक कोट पेंट आने वाला है। देख सकते कि अभी वो अंदर से जैसा जंग पकड़ा है अलग अलग टाइप के, तो ये अभी पेंटिंग होने के बाद आपको कैसा दिखता है। थैंक यू।